तेज भैया हेलो तेज चलाओ फास्ट। अब डरना मना है भाई। हेलो बॉडी को एल्बो स्ट्रेट करो, बॉडी को झुकाओ। बैक मतलब ड्रो मार, तेज मार ड्रो। पैर लॉक कर ले अपने फुल से पॉकेट में। बैक मतलब ऐसे चलने ये अब ले बैक भैया हेलो चलाओ तेज चलाओ। ड्रो ले ड्रो तेज ले फास्ट तेज चलाओ यार तेज चलाओ। बैक मत ले जाने दे ऐसे। हाँ ऐसे जाने दे। अरे भाई बैक पैडल करो तेज, बाहर बैठो तेज करो। बैक मत लियो। बैक मतलब ड्रो मार यार। ऐसे करके चल, क्या दिक्कत आ रही है? पानी मारा भैया हेलो तेज चलाओ यार, क्या हो गया? अब ड्रो ले ले, बैक क्यों मार रहा है? उस वक्त भी तू बैक ही मार रहा था। ओके स्टॉप, पीछे आ जाओ, कम बैक आई साइड। बीच में चलना, आगे का देखा कर। यहाँ रीडिंग होती है तो आगे से होती है, लास्ट से होती है। ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग से लास्ट में कर रहे हो, लास्ट से पहले होती है। चलो फास्ट लास्ट में कहाँ निकलना, उस हिसाब से चलना होता है। तुम रेकी करोगे क्या करोगे? पीछे से लास्ट से शुरू में। ऐसा नहीं कि पहले देख रहे बड़ी बैक पे, लास्ट में कहीं पत्थर में जाने का कहीं जानी। गंगा मैया की आगे जाओ मैम। देखो आप इधर नहीं देखोगे तो आपका रिकॉर्ड वो फेस नहीं आएगा। चलिए फॉरवर्ड ड्रो ले लो। चलिए फास्ट बैक ले पूरा बैक ले, फुल बैक ले पूरा। अब सीधी कर ले, बैक लेकर रख, जोर से बैक लगा, जोर से लगा, जोर से लगा। तेज चला तेज फास्ट। अब सीधी कर ले। अभी मैं बाहर चले गया, मेरा हाथ तो फंस गया। बैक लेकर ओके, पीछे आ जाओ, कम बैक आई साइड। जब बोले नहीं छोड़ दो, पैडल छोड़ दो। अब भाई पकड़ के रख, छोड़ मत, पकड़ के रख। अब पकड़ भाई, क्या हो गया कपूरे? क्या हो गया? पकड़ इसे, क्या हो गया? भाई मना क्या था छोड़ने के लिए, छोड़ा क्यों? भाई मना क्या था, छोड़ मत। ठीक है, दिक्कत तुझे हो जाएगी, फिर हमें नहीं बोलना। फिर इधर देखो, इधर देखो ना, कितनी मछलियाँ मिली। भैया इनका जैकेट बड़ा खींचो ऊपर, जैकेट में रस्सी को नीचे दबाओ, हाँ खींचो, जैकेट पकड़ो, जल्दी खींचो, दबाओ नीचे जोर से।
भाई उधर चलो, साइड में चलो, जल्दी चलो। बोर्ड छोड़ दे, आप इधर बैठ। हाँ, अब पैडल चलाओ, चलो। ओए बैक ले, बैक ले, बैक ले। अब ड्रो ले ले। इधर देखो सब, लुक एट हियर। इधर भी। चलाओ भाई, चलाओ। यही वो जगह है, यहाँ देख लेना। अगर रास्ते देखे मत छोड़ा करो, रात पकड़ के भले ही छोड़ दिया करो। इधर देखो, यहाँ होता रहता है, ठीक है। चिड़ी विड़ी धूम धड़क्का, चिड़ी विड़ी धूम धड़क्का, चिड़ी विड़ी धूम धड़क्का। गंगा मैया की चलिए ऑल फॉरवर्ड। तेज चलाओ, तेज फास्ट। भाई चलाओ, क्या हो गया, डरना क्यों है? कहते भी डाल, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज्यादा मजा आएगा। बैक लेकर तेज चलाओ, तेज चलाओ, बैक लेकर बैक लेना ना। ये तो बोट को मुझसे याद तुम लोगों से बैक ही ड्रो तो मारना होता है, तो बैक में नहीं, जब बता दे रहा हूँ कहाँ क्या करना है। अब लेकर ड्रो, यहाँ पत्थर है, ये बहुत ऐसा है कि तलवार की तरह काट देगा तुझे। इन पत्थरों से यहाँ पे बचना होता है, पत्थर से बचना होता है बस, और कुछ नहीं। नहीं, थोड़ा और चला। अरे भाई, जहाँ पे हमें सेफ लगेगा वहीं कूदना नहीं है, उन्हें छोड़ दो, उन्हें छोड़ दो। आप बस पैडल करो। क्या हो गया? पैडल चला यार, पैडल करो, पैडल तेज तेज चलाओ, तेज चलो, चलो तेज चलाओ। क्या हो गया भाई? हेलो, नीचे से थोड़ा तेज चलाओ। में डाल दो, ड्रोन है ना, तो भी तो एडी में घुसे जा रहा है, जबकि अपने तो पानी में भी नहीं है फिर भी। पीछे आ जाओ, पीछे आ जाओ, अभी दो और आएगा। देखो इधर, इधर इधर देखो। भाई ऐसे नहीं, बताया तो, जैकेट को शोल्डर पकड़ो और रस्सी दोनों हाथों से वाइट पकड़ो रस्सी, और नीचे पुश करो रस्सी को, खींचो जोर से, खींचो। वीडियो ले रहे हैं। इधर आ जाओ, रस्सी को वाइट पकड़ो, जैकेट दो, फिर पैर पीछे करो, अरे पैर पीछे करो, यहाँ पकड़ो, इधर आओ, बॉडी को पूरा हल्का कर, पैर पीछे करो, हाँ, रो पकड़ो। जानवर ही तो है, मनुष्य भी, मनुष्य नाम का जानवर है। पीछे जाओ ना, पीछे रस्सी लेकर दूर जाओ ना, रस्सी देकर भी पास में रहो तो फायदा क्या है? और रस्सी कोई छोड़ेगा नहीं। हाँ तो रस्सी लेकर दूर जाओ और कोई रस्सी छोड़ेगा नहीं। सब इधर देखो।
चल फॉरवर्ड कर जरा, ओवर चला। चिड़ी मिड़ी धूम धड़क्का, चिड़ी मिड़ी धूम धड़क्का, चिड़ी मिड़ी धूम धड़क्का। गंगा मैया की जल्दी लेटो, ड्रो मारना कपूर तू भी। बस बस बैक ले हल्का सा, देख अब सीधा डालना था यार। चलो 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 एक साथ चलो, चलाने के लिए मना नहीं किया है, चलाते रहो। पीछे आ जाओ। हाँ इधर सब साइड में आ जाओ, सब साइड में नहीं, सब साइड में रहेंगे, कोई भी आगे नहीं जाएगा। ओके सब इधर देखो, बोलो गंगा मैया की चलिए फॉरवर्ड फास्ट। हिट कर दो क्या, बिल्कुल बगल पे ले जा रहा, हिट नहीं करना, बस मत कर दो। सब चलाओ तेज, बैक मतलब आगे चल के थोड़ा बैक लेना, जब उधर पहुंचना पड़ेगा। चलो गाइस थोड़ा चलाओ फास्ट, इधर देखो, इधर इधर। हेलो गाइस सारे पीछे देखो, हेलो गाइस इधर देखो, लिसन लुक एट हियर।